ऑक्टोपस के बारे में यह बात जानकर आपको बहुत दुख होगा। दरअसल एक मादा ऑक्टोपस अपने बच्चों को जन्म देने के लिए खुद अपनी जान गंवा देती है। मादा ऑक्टोपस एक बार में 80,000 से भी ज्यादा अंडे देती है, जिन्हें वो एक चट्टान पर चिपका देती है, जिनसे बच्चे निकलने में करीब 6 महीने लग जाते हैं। और इस 6 महीनों तक मादा ऑक्टोपस भूखी प्यासी उसी जगह पर अपनी बच्चों की सुरक्षा के लिए मौजूद रहती है, जिसके चलते वह धीरे धीरे कमजोर होने लगती है और उसकी हालत मरने जैसी हो जाती है। फिर 6 से 7 महीने पूरे होने के बाद ऑक्टोपस के बच्चे जब अंडों से निकलने लगते हैं तो मादा ऑक्टोपस उन अंडों से बच्चों को निकलता हुआ देखते देखते अपना दम तोड़ देती है। क्या आपने कभी ऑक्टोपस को पास से देखा है? कमेंट में जरूर बताना और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव थिंग्स के लिए हमें फॉलो जरूर कर लेना।